छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल की 10वीं और 12वीं बोर्ड की प्रैक्टिकल परीक्षा आज से शुरू हो चुकी है। ऑफलाइन मोड पर हो रही परीक्षा में छात्रों को कोरोना गाइडलाइन का पालन करना अनिवार्य है। हालांकि 31 जनवरी तक स्कूलों के पास समय है कि वो अपनी सुविधा के अनुसार पालियों में छात्रों को बुलाकर परीक्षाएं करवा सकें, लेकिन सर्दी खांसी के लक्षण होने पर छात्रों को एंट्री नहीं मिलेगी। बता दें कि प्रैक्टिकल परीक्षा 2 पालियों में होगी। सुबह 8 से 11 पहली पाली होगी और उसके बाद दोपहर 2 से 5 तक दूसरी पाली में परीक्षाएं चलेंगी। अनिवार्यता को हमने समाप्त कर दिया। सिर्फ इंटरनल एग्जामिनर ही प्रैक्टिकल परीक्षा आयोजित कराएंगे। ये 10 जनवरी से लेकर के 31 जनवरी के बीच में आयोजन किया जाना है प्रैक्टिकल परीक्षाओं का। तो जो छात्र मान लीजिए कि अभी उनको कोई प्रॉब्लम है और वो टेस्ट करवा लें। अगर टेस्ट में नेगेटिव आता है तो नेगेटिव रिपोर्ट के साथ में आ जाए।